give you some examples of what I'm talking about, focusing on the supernatural. और मैं कुछ उदाहरण देना चाहता हूँ जब हम बात करते हैं अलौकिक जीवन पर ध्यान लगाने के लिए. Like for example, our health. हमारा जो स्वास्थ्य है जैसे कि. Now most of us are so focused on the natural medicine. और बहुत से लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा ध्यान लगाते हैं जो स्वाभाविक जो दवाइयाँ हैं उन पे. And nothing wrong with that. और उसमें कुछ गलती नहीं. Because the doctors are fighting the very same thing that we are fighting in prayer. और जो डॉक्टर हैं वो भी उसी चीज का इलाज करना चाहते हैं जो जिसका इलाज हम प्रार्थना से करना चाहते हैं. And sometimes people think that you know maybe God's given me this sickness. और कई बार हम सोचते हैं शायद परमेश्वर ने मुझे ये बीमारी दी है. And then the same people go to the doctor and say please take away this sickness. और फिर वही लोग डॉक्टर के पास जाके बोलते हैं कि मेरी बीमारी ठीक कर दो. Why? क्यों? God gave you the sickness and keep it. अगर परमेश्वर ने बीमारी दी है तो रख लो उसको. The thing is, God didn't give you any sickness. लेकिन परमेश्वर ने आपको कोई बीमारी नहीं दी. And Jesus bore your sickness on the cross. और यीशु ने आपकी बीमारी उस क्रूस पे ले ली है. And by his stripes you are healed. और उसके कोड़े खाने से आप चंगे हुए हैं. So, you know, what happens when we get sick? Our first reaction is to say, "Oh, what medicine can I take?" और जब हम बीमार होते हैं, तो पहला जो हमारा जो reaction होता है कि कौन सी दवाई लेनी है. Right? Do I have paracetamol at home? क्या paracetamol मेरे पास घर में है? Is there any combiflam left? क्या combiflam बचा है? Okay, whatever harder drugs you take. जो भी दवाई आप लेते हैं. But now I'm not saying if you have an emergency, don't just start praying there and there. You know, I mean, I say, I won't go to the emergency room. I'm going to trust God for healing. Now, according to your faith, be done to you. और मैं ये नहीं कहता कि अगर कोई एकदम से बात हो गई है, कुछ दुर्घटना हो गई है और आप वहाँ पर बोले कि मैं सिर्फ प्रार्थना करूँगा, लेकिन मैं ये जरूर कहता हूँ कि जैसा विश्वास है परमेश्वर उसके अनुसार आपके साथ जरूर करेगा। But being part of another kingdom, लेकिन जब हम किसी और राज्य के लोग हैं, नागरिक हैं, are you willing to ask the king what he has to say about the situation? तो क्या आप उस राज्य के राजा से नहीं पूछेंगे कि उसे क्या कहना इस परिस्थिति के बारे में? You know, I think many Christians are rebellious kings. और मुझे लगता है बहुत से जो मसीही हैं वो हटी राजा हैं. Maybe they are committing treason against the King of Kings and the Lord of Lords. और हो सकता है कि वो देशद्रोही कर रहे हो राजाओं के राजा के खिलाफ. But when God has given us so many means of healing, why are we not using it? लेकिन जब परमेश्वर ने हमें इतने सारे तरीके दे रखे हैं चंगाई के, तो हम इस्तेमाल क्यों नहीं करते? Communion. प्रभु भोज. Prayer. प्रार्थना. Anointing with oil. अभिषेक, मसीह के तेल का अभिषेक. Laying on of hands. और हाथ को रखा जाना. And the spiritual gift of healing. और जो आत्मिक वरदान है चंगाई का. But sometimes we're so bound to the natural world that all we can think of, who's the best doctor in this field? और कई बार हम दुनिया में इतने ज्यादा फंसे हुए होते हैं कि पहली चीज जो हमारे दिमाग में आती है, कौन सा डॉक्टर है जो इस तरह की बीमारी को ठीक कर सकता है? I've been watching some videos from the last reformation. और कुछ वीडियो में देख रहा था. And these ordinary believers go in the streets. और ये साधारण विश्वासी जो हैं जब सड़क पे आते हैं. And start praying for people who are sick. और वो प्रार्थना करते हैं उन लोगों के लिए जो बीमार हैं. And they go to hospitals also pray for people who are sick. और वो अस्पताल में जाते हैं उनके लिए प्रार्थना करने जो बीमार हैं. Amazing miracles. और बहुत ही अद्भुत चमत्कार परमेश्वर करता है. Cancer patient who couldn't move her toes starts moving her legs and toes and can touch her toes too. और जो कैंसर के जो पेशेंट हैं, जो अपने अपने पैर की उंगलियां नहीं हिला सकते, वो अपने पैर भी हिला सकते हैं, उनको छू सकते हैं. A man with a broken shoulder, bones all out of whack, you can hear the noise when the bones are being put back into place. और एक व्यक्ति जिसकी सारी हड्डियां टूटी हुई थी, जब प्रार्थना के बाद आप आवाज सुन सकते हैं कि हड्डियां कैसे जुड़ रही थी आपस में. And they don't make big long prayers, very short prayers. और लंबी प्रार्थनाएं नहीं करते वो. God's not impressed by long prayers. क्योंकि परमेश्वर को लंबी प्रार्थनाएं नहीं चाहिए. But the supernatural must invade the natural. लेकिन जो आत्मिक है वो लौकिक दुनिया पे राज्य करना चाहिए. Your kingdom come on earth as it is in heaven. और आपका राज्य इस धरती पे आए जैसे कि स्वर्ग में स्थापित है. Amen. Amen. I believe that we need to be just so naturally supernatural and supernaturally natural. और मैं चाहता हूँ कि हमको स्वाभाविक रूप से आत्मिक होना है और हमको अपने आत्मिक जीवन में भी, अपने लौकिक जीवन में भी आत्मिकता रखनी है. Okay, about investments. और किस तरीके से हम निवेश करते हैं? Most people you talk to, they'll think of, have you done your ATC?
और काफी लोगों से आप बात करेंगे तो वो कहेंगे कि आपने निवेश कर दिया क्या टैक्स बचाने के लिए. What about 80D? और 80D कर दिया आपने. All the tax saving. जितना भी आप कर बचा सकते हैं. Investments. निवेश कर सकते हैं. Properties. और जमीन खरीद सकते. Stocks. आपने स्टॉक लिए हो. Mutual funds. म्यूचुअल फंड खरीदे हो. You know, and that's all part of the natural cursed kingdom. और ये तो सारा इसका सारा जो है जो श्रापित हुआ हुआ ये दुनिया है इसका हिस्सा है. And you'll get some returns. और उसके बाद आपको कुछ वापस मिलेगा. 10%, 15% more risk, 20-30 and you may lose it all also. 10%, 15%, 20% और हो सकता है आप सब खो भी दें. Okay, but the word of God teaches that there's so many ways we can invest in a spiritual kingdom. और परमेश्वर का वचन तो बताता है कितने तरीकों से हम आत्मिक राज्य में बो सकते हैं. How do you invest in a spiritual kingdom? किस तरीके से आत्मिक राज्य में निवेश कर सकते हैं? You listen to the king. आप राजा की सुनते हैं. The king says give there. और राजा कहता है वहां दो. Give here. यहां दो. You can have a lot of fun. आप बहुत इससे आनंद उठा सकते हैं. You know, and you're deliberately investing in the kingdom of God. और आप परमेश्वर के राज्य में जानबूझ के उसमें निवेश करें. And you know, Jesus told in Luke chapter 18. और यीशु ने बोला लूका 18 में. He told this rich young ruler. उसने उस नौजवान राजा को बोला. Who kept all the commandments? तुमने सारी की सारी बातें तो मानी. There's still one thing you lack. एक चीज तुमने नहीं मानी. Sell what you have, give to the poor, and you will have treasure in heaven. जो भी तुम्हारे पास है उसको बेच दो और गरीबों को दे दो और तुम्हारे पास स्वर्ग में बहुत सा कुछ होगा. Now some people think that you know, I don't want treasure in heaven, I need it here. और बहुत से लोग सोचते हैं कि मैं स्वर्ग में बहुत बहुत पैसे को क्या करूंगा, मुझे तो यहाँ चाहिए. If I put 1000 rupees in the bank, okay, I may get 1100 rupees, 100 rupees more next year. और मैं 1000 रुपए बैंक में डालूंगा तो 1100 रुपए मुझे अगले साल मिलेंगे. If I give 1000 rupees to God, it's going to go to heaven. और मैं 100 अगर मैं 1000 रुपए परमेश्वर को दूंगा वो तो स्वर्ग में चला जाएगा. I've lost it. तो मैंने तो खो दिया. You know, what good is it for me in heaven? और मेरे लिए वो क्या भलाई उत्पन्न करेगा स्वर्ग में? Yeah. When you go to heaven, would you need money? जब आप स्वर्ग में जाएंगे तो आपको क्या पैसा चाहिए होगा? Will you be going to ATM? क्या आप ATM पे जाएंगे? I don't think so. मुझे नहीं लगता. You know, I believe it's a wrong understanding. मुझे लगता है ये गलत सोच है. What God is saying? परमेश्वर कह रहा है. When you invest in the kingdom of God. जब आप परमेश्वर के राज्य में निवेश करते हैं. The returns are much higher. जो वापस आपको मिलता है वो बहुत ज्यादा है. 30, 60, 100-fold. 30 गुना, 60 गुना, 100 गुना. Talk to a banker, he'll tell you you're mad. और किसी बैंकर को बोलेंगे तो वो कहेगा कि आप ना समझ हैं. There are no such kind of returns. इस तरह का तो कभी वापस नहीं मिलता. And you know, we think it's going to be in heaven. और मुझे लगता है हम सोचते हैं कि वो शायद स्वर्ग में होगा. No, it's in the kingdom of heaven. नहीं, वो स्वर्ग में नहीं, लेकिन स्वर्ग के राज्य में. And it will be made available to you whenever you need it. और वो आपको आपको मुहैया किया जाएगा जब आपको जरूरत होगी. Hallelujah. Hallelujah. Jesus was telling his disciples in the same Luke chapter 18. We are looking in Luke chapter 18. और लूका 18 में हम देखते हैं. In the same chapter, further down in verse 29. Jesus, no, the disciples were saying, we left everything, Jesus, to follow you. और चेले कहते हैं हमने सब कुछ छोड़ दिया तुम्हारे पीछे चलने को. You know, in other words, we've invested everything in the kingdom of God. तो दूसरे शब्दों में हमने तो प्रभु के राज्य में सारा का सारा निवेश कर दिया. And Jesus said to them, verse 29. और यीशु कहते हैं 29वीं आयत में. No one who has left home or wife or brothers or parents or children for the sake of the kingdom of God will fail to receive many times as much in this age. और उसने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि ऐसा कोई नहीं जिसने परमेश्वर के राज्य के लिए घर या पत्नी या भाइयों या माता पिता या लड़के बालों को छोड़ दिया हो और इस समय कई गुना अधिक ना पाएगा. और हालेलुया. In this age, इस समय, इस जीवन में. In other words, there's a bank account available for you in this age. और दूसरे शब्दों में इस जीवन में भी परमेश्वर ने आपके लिए खाता खोल रखा है. But I'm finding that many believers are totally unaware of this investment plan. और मैं ये देखता हूँ कि बहुत से विश्वासी बिल्कुल अज्ञात हैं इस निवेश योजना के. We're locking ourselves into the natural world. और हम अपने
अपने आप को सीमित कर देते हैं इस दुनिया की चीजों में. We put more faith in the banks and stock markets. और हम ज्यादा विश्वास रखते हैं बैंक में और किस तरीके से पैसे कमा सकते हैं हम दुनिया में. You know, we missed out an exciting life. और हमने हम भूल जाते हैं या हम इस चीज को मिस कर देते हैं कि कितना उत्साहित उत्साह भरा जीवन हमारा यीशु में हो सकता है. You missed out the kingdom life. और आप इस प्रभु के राज्य के जीवन को आप खो देते हैं. And some people are so afraid, maybe God will tell me to give everything away. I better not hear God. और बहुत से लोग इतना डर जाते हैं कहीं परमेश्वर मुझे सब कुछ देने को ना कह दे, इससे अच्छा मैं सुनूं ही ना परमेश्वर. As a result, there's no sowing. और इसकी वजह से कोई बोता नहीं है. And there's no reaping. इसलिए कोई काटता नहीं है. And the Bible says God cannot be mocked. और बाइबल में लिखा है कि परमेश्वर का कोई मजाक नहीं उड़ा सकता. If you're not investing or sowing into the spiritual kingdom, how will you reap? और अगर आप निवेश नहीं कर रहे या बो नहीं रहे आत्मिक राज्य में, तो आप उस आत्मिक राज्य में काटोगे कैसे? You only sowing in the natural kingdom get your cursed returns. और अगर आप लौकिक जीवन में ही बोते हो तो अपने श्रापित रिटर्न वापस लेने को तैयार रहो. And tomorrow when the market crashes, और कल जब शेयर बाजार गिरेगा, and the banks cannot even give you back your deposits, और जो बैंक है वो आपको जो आपने पैसे खुद जमा करवाए वो भी लौटा नहीं पाएंगे. You will not have an alternative bank account. तो आपके पास कोई दूसरा बैंक अकाउंट नहीं होगा. The choice is ours, really. और ये जो चयन है वो हमारा है. I want to challenge you. मैं आपको उत्साहित करना चाहता हूं. Servants of God. जो आप परमेश्वर के सेवक हैं. Kings in the kingdom. और राजा हैं राज्य में. Develop your relationship with the King of Kings. तो अपना रिश्ता आप राजाओं के राजाओं से बनाना शुरू करें. Start listening. सुनना शुरू करें. Start investing. निवेश करना शुरू करें. Start living. जीना शुरू करें. In the supernatural kingdom. आत्मिक जीवन में. Hallelujah. Hallelujah. Last point I'm going to close in our decision making. और आखिरी चीज है जो मैं बताना चाहता हूँ कि जब हम कोई निर्णय लेते हैं. I'm horrified that believers make decisions purely on natural conditions. और मैं बहुत ज्यादा इस चीज से मैं खेदित हूँ कि जो विश्वासी हैं वो अपना जो चयन लेते हैं वो दुनिया की चीजें देख के उनके परिस्थितियों को देख के लेते हैं. I'm going to Bangalore because I got a better job, better promotion or better salary. और मैं बैंगलोर जा रहा हूँ क्योंकि मेरे को अच्छी नौकरी और मुझे आगे बढ़ाया गया और अच्छी तनख्वाह मिली वहाँ. We have brother from Bangalore. Praise Bangalore is a wonderful place. I'm just using an example, okay? और भाई हैं जो बैंगलोर से आए हैं और बैंगलोर बहुत ही जगह है लेकिन एक उदाहरण के रूप में बोल रहा हूँ. But did the king ask you to go to Bangalore? क्या राजा ने आपको बोला था बैंगलोर जाओ? Did the king tell you to take this job? क्या राजा ने आपको बोला कि नौकरी ले लो? Are you going on the king's assignment? क्या आप राजा के ढिंडोरे पे जा रहे हैं? Are you going in a natural assignment? या फिर आप इस दुनिया की बातें सुन के जा रहे हैं? Come on. समझिए आप. Are we supernatural or are we natural? क्या हम लौकिक जीवन में हैं या लौकिक जीवन में हैं? My challenge to us today. और मैं आज आपको ये घोषणा करता हूँ. You know, all that glitters is not gold. और जो कुछ चमकता है वो सोना नहीं है. And the devil may shine many shiny things like that fruit that he put in front of Eve's eyes. और जो शैतान है वो बहुत सी चमकने वाली चीजें और मन को लुभाने वाली चीजें आपके आंखों के सामने डाल सकता है. He knows that if you follow the ways of the world, वो जानता है अगर आप दुनिया के रास्ते चले you will be ineffective. तो आप अपना कार्य नहीं कर पाएंगे. You'll be in the wrong place. गलत जगहों पे पहुंचेंगे. You'll be investing in the wrong place. गलत जगहों पे निवेश करेंगे. You'll get the wrong returns. और गलत चीजें वापस मिलेंगी. You will be a failure. और आप विफल हो जाएंगे. And he'll be successful. और वो विजयी होगा. What does it profit a man to gain the whole world? और क्या मनुष्य को मिलता है जब वो पूरी दुनिया तो पा लेता है? And lose his soul. और अपनी आत्मा को खो देता है. Focusing on the natural kingdom. क्योंकि उसने अपना सारा जीवन दुनिया में लगा दिया. Can you stand this morning? Hallelujah.